नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ फॉर एशिया और मैं हूं लक्ष्मीकांत। कोरोना वायरस की दूसरी लहर से देश में हाहाकार मचा हुआ है। हर रोज 3 लाख से ज़्यादा नए मरीज सामने आ रहे हैं। हालांकि अच्छी खबर यह है कि अब कई राज्यों में संक्रमण की रफ्तार काफ़ी कमज़ोर पड़ चुकी है। दिल्ली में भी धीरे धीरे हालात सुधरते नजर आ रहे हैं। लेकिन इस बीच कांग्रेस नेता शत्रुघ्न सिन्हा ने ट्विटर पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को लेकर एक ऐसा ट्वीट किया है जो काफ़ी वायरल हो रहा है। शत्रुघ्न सिन्हा ने मजाकिया स्टाइल में केजरीवाल पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि हमारे मित्र जन नेता दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल को पूरे सम्मान के साथ नमस्कार। यह हास्य की एक बड़ी खुराक के साथ ही लिया जाना है। उन्होंने आगे लिखा कि एक चीज नोटिस किया है क्या, जब से कोरोना आया है केजरीवाल झूठ मूठ का भी नहीं खांस रहा है। शत्रुघ्न सिन्हा का ये ट्वीट अब सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। शत्रु के इस ट्वीट पर सैकड़ों की संख्या में यूजर्स अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं। केजरीवाल के समर्थक इस पर अपनी नाराजगी जाहिर कर रहे हैं, तो वहीं उनके आलोचकों को ये ट्वीट काफ़ी पसंद आ रहा है। बता दें कि शत्रुघ्न सिन्हा हमेशा अपने बयानों के कारण चर्चा में रहते हैं। वे पहले बीजेपी में थे, लेकिन मोदी शाह से मतभेद के बाद उन्होंने कांग्रेस का दामन थामा। 2019 के लोकसभा चुनाव में वह कांग्रेस के टिकट पर पटना साहिब लोकसभा सीट से केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद के खिलाफ चुनाव भी लड़े थे। हालांकि वो चुनाव हार गए, जबकि चुनाव से पहले वे इसी सीट से बीजेपी के टिकट पर लगातार 2 बार सांसद चुने गए थे। तो यदि आप यह खबर हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।